हीरो एक्सट्रीम साउंड प्रॉब्लम। जब गाड़ी स्टार्ट किया गया था इस जगह से हम लोगों को ऑयल ज़रूर आना चाहिए। इस जगह से ऑयल नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है चेक हम लोग फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, इसका ऑयल पंप चेक करेंगे। ऑयल पंप हम लोगों ने खोल लिया। खोलने के बाद ऑयल पंप को जब हम लोगों ने चेक किया, चेक करने के बाद देखा इसका पूरा ऑयल पंप खराब हो चुका है। हम लोग इसका नया ऑयल पंप लगा के चेक करेंगे हेड के ऊपर ऑयल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक है, चलो आप लोगों को इस बारे में दिखा रहा हूँ। कुछ दिन पहले इसका इंजन किया गया था, ठीक है, तब ध्यान नहीं दिया गया। ठीक है, इसका हेड के ऊपर ऑयल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो देखते हो, नया ऑयल पंप लगा दिया, ऑयल हम लोगों को प्रॉपर तरीके से आ गया। ठीक है, इंजन का साउंड प्रॉपर हो जाएगा। तो गाड़ी को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट शेयर जरूर करना।